हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है विजय और आज हम जानेंगे कि सीपीयू को असेंबल कैसे करते हैं। तो मेरे पास एचपी का कैबिनेट है, तो हम इसमें आपको असेंबल करके दिखाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मदरबोर्ड को इस कैबिनेट में लगा लेते हैं। अब हमने मदरबोर्ड को इस कैबिनेट में लगा लिया है। अब हम इस यूएसबी वायर को यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम इस ब्लैक वायर को इस बैक प्लग में कनेक्ट कर देते हैं। अब हम ये स्पीकर का वायर है, आप देख सकते हो यहाँ स्पीकर है, उसका वायर हम इसमें कनेक्ट कर देते हैं। फिर ये ब्लू वाला इस ब्लू प्लग में कनेक्ट कर दे। फिर ये ग्रीन वाला ग्रीन में, फिर ये येलो में कनेक्ट कर दीजिए। अब हम यहाँ प्रोसेसर को लगाएंगे। इसको आप हल्का सा प्रेस करके इस लॉक खोल लीजिए। यहाँ मेरे पास i3 थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर है, तो हम इसको इस मदरबोर्ड में लगाएंगे। आपको ध्यान रखना है कि ये कट दिख रही है, वो कट आपस में मिल जानी चाहिए। तो हमने ये प्रोसेसर लगा लिया। अब इसको हम लॉक कर लेते हैं। अब हम यहाँ रैम लगाएंगे। तो मेरे पास 2 GB की 2 DDR रैम है, तो हम इसको यहाँ पे लगाएंगे। ध्यान रहे कि ये कट है वो कट मैच आनी चाहिए। हम यहाँ लॉक को खोल लेते हैं। फिर आपको कट इसमें मिला के हल्के से प्रेस कर देना है। फिर यहाँ आप देख सकते हैं लॉक हो जाएगी। इस रैम को भी हम ऐसे ही लगा देंगे। चलो इसको भी प्रेस करके लगा देते हैं। हमने इस रैम को भी यहाँ लगा ली है। तो अब हम इस प्रोसेसर का कूलर लगाएंगे। अब हम स्क्रू से इसको फिट कर देंगे। अब हम इस मदरबोर्ड को SMPS से पावर सप्लाई देंगे। तो इस SMPS को हम ये 2 इस तरफ और 2 इस तरफ, ये 4 होल है, उसमें हम इस SMPS को फिट कर देंगे। अब हमने इस SMPS को फिट कर दिया है। तो अब हम इसको मदरबोर्ड को हम पावर सप्लाई देंगे। तो सबसे पहले हम इस वाइट वाली पिन को यहाँ हम वाइट वाले प्लग में लगा देते हैं। मेरा SMPS भी अलग है, इसलिए मैं यहाँ लगा रहा हूँ। आपका SMPS अलग होगा तो आप यहाँ लगा सकते हो। अब हम इस पिन को यहाँ लगा लेते हैं। अब इस पिन को ये रैम के पास में यहाँ लगा लेते हैं। यहाँ देख सकते हो हमने यहाँ और यहाँ पावर सप्लाई दे दी है।
अब हम अपने हार्ड डिस्क को लगाएंगे जो मेरे पास 1 TB की है, तो उसको मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। अब हम इस हार्ड डिस्क को पावर सप्लाई देंगे, तो इसके लिए मैं इस केबल को यहाँ आप देख सकते हो, ये ब्लैक वाला है, उसमें लगा लेता हूँ। आप दोनों में से किसी में भी लगा सकते हो। अब हम इसको अपनी हार्ड डिस्क में पावर दे देते हैं, तो मैं इसमें इसको लगा लेता हूँ। अब हम इस SATA केबल से इसको कनेक्ट कर लेते हैं जो डेटा को ट्रांसफ़र करता है। अब हम इसको मदरबोर्ड में लगाते हैं। इसको हम इस ब्लू वाले में लगा लेते हैं। अब हमने हमारी हार्ड डिस्क को यहाँ लगा ली है। अब हम हमारी ये DVD लेंस को यहाँ लगा लेते हैं। इसको हम थोड़ा नीचे कर लेते हैं जो कि आपको दिखाई दे। तो इसको हम यहाँ अच्छे से लगा लेते हैं। इसको हमने यहाँ लगा ली है। इसको हम पावर सप्लाई देंगे। हम इस वायर को यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। अब हम दूसरा SATA केबल लेके इस DVD लेंस को हम कनेक्ट कर देते हैं। इसको यहाँ आप लगा दीजिए। इसको यहाँ अच्छे से फिट कर दीजिए। नीचे से ले जाके आप इसको यहाँ दोनों में से किसी में भी लगा सकते हैं। मैं इस वाइट वाले में लगा रहा हूँ, तो मैंने अब इसको लगा लिया है। अब हम इसको लॉक कर लेते हैं। अच्छे से वायर को शॉर्ट सर्किट ना हो इसलिए ठीक कर लेते हैं। अब हम इस फैन को यहाँ लगाएंगे जो प्रोसेसर को कूल रखता है। अब हम इस फैन को यहाँ लगा लेते हैं। इसको अब यहाँ आप देख सकते हो, इसको हम यहाँ पावर दे देते हैं। इसको यहाँ पावर दे दिया है। अब हम इस सपोर्टर को यहाँ लगा लेते हैं जो कि फैन को मदद करता है हवा देने में या लेने में। इस वायर को हम इसमें लगा लेते हैं क्योंकि शॉर्ट सर्किट ना हो। हमने इसको यहाँ लगा लिया है। अब हम इसको अच्छे से बिठा देते हैं। अभी इसको भी नीचे रख देते हैं। अब हम इसको यहाँ फिट कर लेते हैं। अब हमारा CPU कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको चालू करके देखेंगे। पहले हम इसको रख देते हैं। चलो अब हम VGA केबल लगा लेते हैं। हमने VGA केबल लगा लिया है। अब हम पावर केबल को लगा लेते हैं। आप यहाँ पावर केबल को लगा लीजिए।
अब हम माउस और कीबोर्ड के USB केबल यहाँ लगा देंगे। हमने माउस और कीबोर्ड के USB केबल यहाँ लगा लिए। अब हम पीसी को स्टार्ट करके देखते हैं। आप देख सकते हो हमारा पीसी स्टार्ट हो गया है, HP का सिंबल आ गया है। आपके हार्ड डिस्क न्यू होगी तो आप उसमें विंडो डाला हुआ नहीं होगा। मेरे हार्ड डिस्क में विंडो डाला इसलिए मेरा पीसी ओपन हो गया है। अगर आपके हार्ड डिस्क में विंडो नहीं है तो आपको अपने हार्ड डिस्क में विंडो इंस्टॉल करना पड़ेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।